विलेज जायका में आपका स्वागत है। यहाँ हम गांव की रसोई से आपके लिए वीडियो लाते हैं। हर दिन नए नए पकवान बनाते हैं। हम मानते हैं कि खाना सिर्फ स्वाद नहीं, बल्कि यादें, अपनापन और प्यार से जुड़ा होता है। हर रेसिपी के पीछे एक कहानी होती है और हम चाहते हैं कि वो कहानी आप तक पहुंचे। आज की ये डिश भी हमारे दिल के बहुत करीब है। इसे बनाते समय वही खुशबू, वही मिट्टी की महक और वही सादगी छुपी है जो गांव की रसोई को खास बनाती है। दोस्तों, आपका छोटा सा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब हमारे लिए बहुत बड़ी ताकत है। आपका साथ ही हमारी असली रेसिपी है और आपका प्यार ही हमें रोज नए पकवान बनाने की प्रेरणा देता है। तो जुड़े रहिए विलेज जायका के साथ, जहां स्वाद मिलता है और भावनाओं से भरा प्यार मिलता है।